गैस मार रही है भाई। वेल्डिंग ये है। तो हेलो गाइस, ये है THG400A टिक वेल्डिंग मशीन। और इसकी अभी टिक आया, तो मैं आपको कनेक्शन करके दिखाता हूँ इसके। तो भाई इसमें ये 2 पॉइंट आते हैं, और एक ये मेन कप है और ये है गैस का। तो इसका वहीं पे आ जाता है इसका ये होल्डर, और इसकी बकाया चीज़ें इधर है। ये बकाया चीज़ें ये है, इसकी पूरा सेट आया हुआ है। तो ये इसमें लगाते हैं मशीन में। ये है इसका यहाँ पे ये गैस नली, ये है टाइट। अब ये दूसरा पिन है, ये 2 पिन वाला है। तो ये ऐसे टाइट करते हैं, फाइनली कैसे हाँ चढ़ गया। फाइनली ये हो गया था फाइनल। ये रहा इसका ब्रैकेट। अब वहाँ पर वेल्डिंग। क्या करना था भैया? ना खाली एक चुपके मारता है, देख रहे हो मारता लग रहा है। तो गाइस काम कर गई है, और ज़बरदस्त मार रही है भाई। हल्की है, बहुत ज़्यादा हल्की है, देख हल्का है। और तो भाई इसने वेल्डिंग मार दिया है, तो देख सकते हैं आप। और ये मारा है वेल्डिंग, ये है, ये लग गया। तो टॉर्च तो एकदम बढ़िया है।